Okay, welcome back to the class of energy conservation and audit. So far we have discussed the electrical system and the KVA demand control, load management, and power factor improvement. So now we'll discuss the very important component, since there is electrical motor in our industries and electrical system. So first we'll discuss the type of motor we generally use and then the performance characteristic of motor and the losses occur in motor, efficiency of motor, and then the energy efficient, sum of energy efficient motor and factor affecting the efficiency of the motor. Okay, so we'll go quickly through the type of motors. Generally we use the induction motor in industry, so we'll discuss quickly. Okay, so here we have first the induction motor. We all know about induction motor. Here we apply three phase balance supply and the rotating magnetic field will be there in air gap, and then if there is a spiral cage rotor, there will be an induced EMF and the current flowing and the rotor MF, and with the interaction of stator and rotor MF there will be a torque and rotor will start rotating. So this we all know. So three phase spiral cage motor is for power cell industry. It is rugged and reliable and is by far the most common motor type used in industry. Okay. So this motor drives pumps, blowers, fans, compressor, conveyors and production lines. Okay. So the three phase induction motor has the three winding, each connected to separate phase of supply. Then we use direct current motor, DC motor. We have studied. Here we use the unidirectional current. Direct current motor is used in special applications where high torque, starting torque, or smooth acceleration over a broad speed range is required. So we use this DC motor in some special applications. Synchronous motor. AC power is fed to the stator of the synchronous motor and the DC power is fed to the rotor. So we all know the working of synchronous motor. So with the magnetic locking of the rotor and the stator poles, and there is a rotation and rotor rotates at synchronous speed. So here in synchronous motor, our rotor rotates at synchronous speed, but in induction motor it rotates at speed less than synchronous speed. Okay. So if we talk about characteristic of motor, first the motor is speed, the synchronous speed. In synchronous machine, the motor runs at synchronous speed and this is equal to 120 into frequency divided by pole. So it depends on frequency and number of pole. But induction motor runs at what? Less speed than synchronous speed. So Indian motor has synchronous speed like 3000, 1500, 1000, 750, 600. Depends on the number of pole because of our frequency is fixed, that is 50 Hz. If we talk about the actual speed, that is in induction motor, so here comes a term slip, which is the speed difference or relative speed difference, that is synchronous speed minus full load rated speed divided by synchronous speed. Okay. Other performance characteristic is the power factor. Power factor, we all know, it's a kilowatt divided by kV. So here is the very important concept is here. As the load on the motor comes down, this kilowatt comes down, the magnitude of active current reduces. However, there is no corresponding reduction in magnetizing current, so with proportional to supply voltage, with the result that motor power factor reduces. So with reduction in applied load, motor power factor reduces. So induction motor, especially those operating below the rated capacity, are the main reason for the low power factor of electrical system. तो आपके पास इतने मोटर हैं, अगर आप कैपेसिटी से कम पे काम कर रहे हैं, लाइट लोड पे काम कर रहे हैं,
अंडरलोडेड है, तो वहां पे हमारा पावर फैक्टर एफिशिएंसी दोनों रिड्यूस होता है, तो प्रेफर नहीं करते ऐसा। बात करते हैं अगर मोटर एफिशिएंसी की, तो एफिशिएंसी हमारे आउटपुट एक तो लॉसेस पे डिपेंड करेगी, कौन कौन से लॉसेस होते हैं, पावर फैक्टर पे। तो पावर फैक्टर मतलब इनडायरेक्टली आप ये कह सकते हैं कि लॉसेस से रिलेटेड है। पावर फैक्टर अगर आपका लो रहेगा तो आई स्क्वायर और लॉसेस बढ़ेंगे और एफिशिएंसी आपकी डिक्रीज होगी। ठीक है, लॉसेस की अगर हम डिस्कस करेंगे तो वी हैव टू टाइप ऑफ लॉसेस, फिक्स्ड लॉसेस एंड वेरिएबल लॉसेस। फिक्स्ड लॉसेस में वही आपके मैग्नेटिक कोर लॉसेस, दैट इज एडी करंट एंड हिस्टैरिसीस लॉसेस, और आप फ्रिक्शन और विंडेज लॉसेस भी इसमें ले सकते हैं फिक्स्ड लॉसेस के। तो फ्रिक्शन जो लॉसेस हैं वो बियरिंग्स पे हैं, शाफ्ट के जहाँ पे हमारा रोटेटिंग पार्ट है, शाफ्ट कनेक्टेड है। और विंडेज लॉसेस आपका जो एयर विंडेज है, वो सारी चीजें जो बियर डायनामिक्स है वो रिलेटेड है, वेंटिलेशन वगैरह, फैन जो भी है, वो सब विंडेज लॉसेस वहां से रिलेटेड है। वेरिएबल लॉसेस पे आपके या तो सीधे लोड लॉसेस है, आई स्क्वायर आर लॉसेस, स्ट्रे लॉसेस को भी हम वेरिएबल लॉसेस में कंसीडर करते हैं। स्ट्रे लोड लॉसेस जो आपके हैं वो थोड़ा सा कैलकुलेट करना डिफिकल्ट है, बट कुछ रेटिंग के हिसाब से मैं टेबल दिखाऊंगा। तो फिक्स है कि कितने परसेंट आपको, 0.5% जनरली 0.5% ऑफ जो भी रेटिंग होती है इंडक्शन मोटर की, उसको हम स्ट्रे लोड लॉसेस में कंसिडर करते हैं। ओके, फील्ड टेस्ट फॉर एफिशिएंसी, तो नो लोड टेस्ट और ब्लॉक रोटर टेस्ट हमने पढ़ा हुआ है। नो लोड टेस्ट में बेसिकली जो भी नो लोड पावर यहाँ पे आपको मिलेगी उसमें से हम नो लोड करंट भी हमारे पास होगी, तो हम नो लोड आई स्क्वायर आर लॉसेस अगर माइनस कर देंगे तो हमको ये कोर लॉसेस एंड फ्रिक्शन एंड विंडेज लॉसेस मिल जाएंगे यहाँ से। यहाँ आप वेरिएशन दे सकते हैं कि लोड अगर हम लाइट लोड यूज करते हैं पार्शल लोडिंग, तो देखिए कैसे आपकी पावर फैक्टर और एफिशिएंसी दोनों एक साथ डिक्रीज होती है। लोड आपका जैसे ही कम होगा पावर फैक्टर भी डिक्रीज होगा, और पावर फैक्टर अगर कम होगा तो ऑब्वियस है कि लॉसेस बढ़ेंगे और आपकी एफिशिएंसी भी कम होगी। यहाँ आप वेरिएशन देख सकते हैं स्पीड के साथ पावर फैक्टर का, तो स्पीड जैसे जैसे हमारी इंक्रीज होगी वैसे वैसे पावर फैक्टर इंक्रीज हो रहा है। अलग अलग सिंपल स्पीड जिसकी बात कर रहे थे हम, फ्रिक्शन विंडेज लॉसेस कोर लॉसेस कैलकुलेट करना है, तो नो लोड जो टेस्ट हुआ वहां से नो लोड पावर जो भी वोल्टेज में आई उसमें से हम नो लोड आई स्क्वायर आर लॉसेस माइनस कर देंगे। और अब इसमें क्या होता है, स्टेटर एंड रोटर आई स्क्वायर आर लॉसेस जो होते हैं वो जनरली हमको एक जनरली जो मोटर का टेम्परेचर होता है वो 100 या 120 डिग्री होता है, तो टेम्परेचर कंपनसेशन भी हमें करना होता है। तो जो रेजिस्टेंस वैल्यू है उसका वो हम 100 या 120 डिग्री पे रेजिस्टेंस कैलकुलेट करते हैं, फिर वहां से आई स्क्वायर आर लॉसेस कैलकुलेट करते हैं। तो ये सारे कंपनसेशन भी हमको करने हैं। स्ट्रे लोड लॉसेस जैसे मैंने बताया, यहाँ पे एक टेबल है अलग अलग रेटिंग्स के लिए हम कितना कंसिडर कर सकते हैं। तो 1 to 125 HP अगर मोटर है हमारा तो 1.8% इस रेटिंग का हम एज अ स्ट्रे लोड लॉसेस कंसिडर कर सकते हैं। इसी तरह से डिफरेंट 125 to 500 है तो 1.5% ऐसे, तो डिफरेंट रेटिंग के लिए तो हम स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग जा सकते हैं इसमें। तो क्या क्या चीजें हमें ध्यान देनी है, व्हेन परचेसिंग लार्ज नंबर ऑफ स्मॉल मोटर और लार्ज मोटर आस्क फॉर डिटेल्ड टेस्ट सर्टिफिकेट, इफ पॉसिबल ट्राई टू रिमेन प्रेजेंट ड्यूरिंग टेस्ट, इट विल ऐड कॉस्ट, सी दैट द एफिशिएंसी वैल्यू आर स्पेसिफाइड विदाउट एनी टॉलरेंस, ओके, चेक द एक्चुअल इनपुट करंट 10 किलोवाट, फॉर न्यू मोटर्स कीप द रिकॉर्ड ऑफ नो लोड इनपुट पावर एंड करंट। नो लोड इनपुट पावर एंड करंट आप पहले से रिकॉर्ड रखेंगे तो उससे क्या होगा, बाद में अगर हम रिवाइंडिंग करते हैं जो भी करते हैं तो उससे हमारा क्या होता है, एफिशिएंसी बढ़ती है या घटती है, इसका आप एक नॉलेज मिल सकता है। तो इसको रिकॉर्ड हमको रखना है कि नो लोड करंट और नो लोड पावर कितनी है इसकी,
use value of efficiency for comparison and for confirming rely on the measured input of all calculation. तो ये सब चीजें हमें ध्यान देना है. एक एग्जांपल यहाँ दिया हुआ है, ये मोटर की एक मोटर है, सो उसे रेटेड पावर है, वोल्टेज है 14, करंट है कुछ है, नो लोड टेस्ट डेटा दिया हुआ है, वोल्टेज करंट फ्रीक्वेंसी और स्टेटर फेज रेजिस्टेंस एट 30 डिग्री सेंटीग्रेड दिया हुआ है और नो लोड पावर दिया हुआ है. ठीक है, तो इसमें वही आपको कैलकुलेट करना है. पहला तो आयरन प्लस फ्रिक्शन विंडेज लॉसेस कैलकुलेट करेंगे. कैसे करेंगे, उसमें से आई स्क्वायर आर लॉसेस जो होंगे नो लोड वो माइनस कर देना है हमारा नो लोड पावर में से, मतलब इसकी 1063 में से. फिर उसके बाद आई स्क्वायर आर लॉसेस में रोटर और स्टेटर का निकालना है, तो उसके लिए रेजिस्टेंस जो है स्टेटर रेजिस्टेंस है वो हमें कैलकुलेट करना होगा 120 डिग्री टेम्परेचर पे टेम्परेचर कंपोजिशन के लिए. ठीक है, फुल लोड स्लिप हम निकाल सकते हैं क्योंकि यहाँ पे दिया हुआ है स्पीड, और सिंक्रोनस स्पीड हम निकाल सकते हैं पोल के हिसाब से. ठीक है, फिर मोटर इनपुट निकाल सकते हैं, सारा कुछ धीरे धीरे हमको पूरा इनपुट कितना मिला है वो निकालना है, ताकि हमें आउटपुट तो पता ही है रेटिंग, आउटपुट बाय इनपुट एफिशिएंसी लास्ट में निकालेंगे. ठीक है, सॉल्यूशन देखेंगे आप. तो पहले हमने पी नो लोड रूम से माइनस कर दिया उसको, ये स्टेटर कॉपर लॉस जो नो लोड में, तो हमको फ्रिक्शन विंडेज और पावर लॉस मिल गया. उसके बाद स्टेटर रेजिस्टेंस डिफरेंट टेम्परेचर पे 120 डिग्री पे किया टेम्परेचर कंपोजिशन किया, फिर स्टेटर कॉपर लॉस एट फुल लोड ये कैलकुलेट किया. यहाँ पे फुल लोड स्लिप स्पीड दी हुई थी 1475, फुल लोड स्लिप निकल गई हमारी. रोटर इनपुट पी आउटपुट डिवाइड बाय 1 माइनस एस, ये रिलेशन हमने पढ़ा था पी मैकेनिकल डेवलप्ड बाय 1 माइनस एस. यहाँ पे इन्होंने पी आउटपुट मतलब जो भी आउटपुट है शाफ्ट पावर डिवाइड बाय 1 माइनस एस कर दिया है, तो इससे थोड़ा सा एरर आएगा बिकॉज हम जो रिलेशन पढ़ा है वो मैकेनिकल पावर डेवलप्ड डिवाइड बाय 1 माइनस एस होता है पी जी इज इक्वल टू, तो वहां से थोड़ा सा जो फ्रिक्शन विंडेज लॉसेस है वो भी एड होने चाहिए थे इसमें, नहीं है. ठीक है, तो थोड़ा सा एरर होगा बट बहुत कम होगा, वो नेग्लेक्ट कर सकते हैं. तो टोटल इनपुट जो होगा वो क्या हो जाएगा, उसमें रोटेशनल लॉसेस आ जाएंगे, 120 डिग्री पे कॉपर लॉस आ जाएगा, आपका आयरन फ्रिक्शन विंडेज लॉसेस आ जाएंगे, स्ट्रे लॉसेस आ जाएंगे. स्ट्रे लॉसेस को देखो 0.5% लिया है रेटिंग्स का. ठीक है, तो यहाँ से टोटल इनपुट पावर आ जाएगा, आउटपुट आपको दिया हुआ है और एफिशिएंसी कैलकुलेट करेंगे. थोड़ा सा इसमें एरर होगा जिन बातों को मैंने कहा उनकी वजह से, आगे हम पॉइंट दिया भी होगा क्या क्या हो सकते हैं. तो मेजरमेंट ऑफ स्ट्रे लॉस इज वेरी डिफिकल्ट एंड नॉट प्रैक्टिकल इवन ऑन द टेस्ट बिट्स. और क्या लिखा है, द वैल्यू ऑफ फुल लोड स्लिप टेकन फ्रॉम द नेम प्लेट डेटा इज नॉट एक्यूरेट. तो जो भी स्पीड दी हुई है 1475 वहां के हिसाब से अगर आप स्लिप देख रहे हैं नेम प्लेट डेटा से तो वो एक्यूरेट नहीं होगा. एक्चुअल मेजरमेंट आपको फुल लोड पे करना होगा स्पीड का, उसके बाद फिर आप स्लिप निकालें तो वहां पे कुछ एक्यूरेसी हमारी बढ़ेगी. ठीक है, और वही जो बात मैंने कही फ्रिक्शन विंडेज लॉसेस रियली अ पार्ट ऑफ शाफ्ट आउटपुट, हाउएवर इन द अबव कैलकुलेशन इट इज नॉट एडेड टू द रेटेड शाफ्ट आउटपुट. तो यहाँ भी थोड़ा सा एरर होगा बट माइनर है. व्हेन द मोटर इज रीवाउंड देयर इज अ फेयर चांस दैट द रेजिस्टेंस पर फेज वुड बी इंक्रीज ड्यू टू वाइंडिंग मटेरियल क्वालिटी एंड लॉसेस वुड बी हायर, सो इट वुड बी इंटरेस्टिंग टू असेस द इफेक्ट ऑफ नॉमिनल 10% इंक्रीज इन रेजिस्टेंस पर फेज. इसके बाद बात करेंगे हम अपने एनर्जी एफिशिएंट मोटर की. तो एनर्जी एफिशिएंट मोटर क्या होंगे जल्दी, तो जहां जहां पे लॉसेस है अगर वहां पे हम कुछ ऐसा कर सके डिजाइन में कि वो कम हो सके तो एफिशिएंसी बढ़ेगी, तो वही हमारे एनर्जी एफिशिएंट मोटर होंगे सिंपली. ठीक है, तो डिजाइन इंप्रूवमेंट फोकस ऑन रिड्यूसिंग इंटेंसिव मोटर लॉसेस. ठीक है, इंप्रूवमेंट इंक्लूड द यूज ऑफ लोअर लॉस सिलिकॉन स्टील, अ लॉन्गर कोर टू इंक्रीज द एक्टिव मटेरियल, थिकर वायर टू रिड्यूस द रेजिस्टेंस, थिनर लैमिनेशंस, स्मॉल एयर गैप बिटवीन स्टेटर एंड रोटर. ठीक है, जिससे हमारा मैग्नेटाइजिंग करंट कम होगा, लॉसेस कम होंगी. कॉपर इंस्टेड ऑफ एल्यूमिनियम बार इन द रोटर, सुपीरियर बीयरिंग्स एंड स्मॉलर फैन सीटीज. तो ये सारी चीजें हैं जो हम ऐड कर सकते हैं फॉर द मोटर टू बी एफिशिएंट. तो एनर्जी एफिशिएंट मोटर्स नाउ अवेलेबल इन इंडिया ऑपरेट विद एफिशिएंसी दैट आर टिपिकली 3-4% हायर देन द स्टैंडर्ड मोटर. तो BIS स्टैंडर्ड से जो भी एनर्जी एफिशिएंट मोटर आर डिजाइन टू ऑपरेट विदाउट लॉस इन
at load between 75% and